लेकिन ये चीज समझ में आ गया जब विनेचर बिजनेस में ज्वाइन किया, नेटवर्किंग में जब कदम रखा, पढ़ाई से पैसे कमाने की कोई लिंकिंग नहीं है, कोई लिंक नहीं है। लेकिन नेटवर्क इंडस्ट्री में जब आया तो मुझे दो चीज की पता चली, एक एक्टिव इनकम, एक पैसिव इनकम। जॉब करते थे सवेरे, मतलब क्या कहते हैं, जिंदगी टाइम्स कब मानते थे, 2 टाइम पंच 1 टाइम लंच, और ऑफिस में जॉब करते थे, कहते थे जिंदगी टंच है। लेकिन बाद में पता चला दोस्तों ये लाइफ नहीं है, क्योंकि घर में जो मिसेज है उसे कुछ और भी चाहिए, जो कि सपना पूरा जॉब से नहीं कर पाता। क्योंकि जॉब में अगर आपकी 10,000 की सैलरी हो या 50,000 की सैलरी या 50 लाख की हो, आप अपने पैसे के हिसाब से अपना वेच जाता है, तो वो EMI की जिंदगी थी। थैंक यू फॉर विनेचर, जो मुझे इस तरह की अपॉर्चुनिटी मिला जिसमें EMI की जिंदगी से तो जा रहा हूँ। आज के डेट में दोस्त बोलते हैं कहाँ पे हो, तो बोलता हूँ IPL देख रहा हूँ, इतनी टाइम फ्री है, इतना वेला बैठा हुआ हूँ। एक बार टीम खड़ी की, और मैं सबसे पहले अपने अपलाइन राजू चौरसिया के लिए एक जोरदार ताली चाहूंगा, जो 500 कीपर था और मुझे इस प्लान पे लाया। दोस्तों मैं एक चीज बताऊं, अगर आप लोगों को 1 लाख 1.25 लाख की अगर सैलरी, अगर आपके सर्कल में बड़ी एटीट्यूड में रहता है। जब मैं उसके यहाँ जाता था पान खाने के लिए, थोड़ा सा एक गलत चीज से एडिक्टेड था, स्मोक करता हूँ, तो उस चीज के लिए जाता था, वो मुझे प्लान दिया तो मैं बोलता भाई ये सब फालतू की चीज है, क्योंकि मेरा भी यही फैक्ट था इस बिजनेस के बारे में। दोस्तों 25 जुलाई को इस सिस्टम में ज्वाइन किया, और 25 जुलाई का 28 अगस्त को ये डिसीजन लेने के लिए मजबूर हो गया, जो 1.25 लाख की नौकरी को छोड़ने के लिए भारी पड़ गए विनेचर इंटरनेशनल की सिर्फ 15 दिन की बिजनेस। तो आज मैं 25 जुलाई से फुल टाइम इस बिजनेस को कर रहा हूँ। मोर देन 2.5 लाख से ऊपर की इनकम हो रखी है। थैंक यू वेरी मच। एक तो कलाकार थोड़ा सा गलती से पढ़ लिख लिया था, इस सिस्टम में आने का बैनरी समझ में आई, बैनरी क्या होता है सर। सिर्फ मैंने फर्स्ट वीक में 1,32,000 रुपया कमाया है, टोटल सारे आईडी मिला। मल्टी लेवल मार्केटिंग यानी कि MLM की फुल फॉर्म निकल के आती है मल्टी लेवल मार्केटिंग, लेकिन